आखिर ये लड़की एक सीपी से करोड़पति कैसे हो गई? दरअसल आज ये लड़की नदी में मछली पकड़ने आई हुई थी। तभी इस लड़की को पानी में एक बहुत बड़ी सीपी मिलती है। फिर उसके बाद लड़की सीपी को उठाकर किनारे में ले आती है और अपने एक तेज धार वाला चाकू से सीपी को खोलने लगती है। और उस सीपी को खुलते ही उसके अंदर से कुछ हलचल होने लगती है। लेकिन जैसे ही इस लड़की ने सीपी को अंदर से काटा तो एक ऐसा चीज बाहर निकला, अगर वह चीज आपको मिल गया तो आप रातों रात करोड़पति बन जाओगे। लेकिन आगे जो निकला उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटे। आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। अगर यकीन नहीं होता है तो करके देख लो। और आखिरी में इस सीपी के अंदर से बेशकीमती मोती निकले।